आपको कोई भी सर्दी जुकाम है, बिकॉज विंटर्स है तो गला तो खराब होएगा, इम्यूनिटी भी वीक होगी। चलो आज एक काढ़ा बनाते हैं जो बहुत ही सिंपल है, जिसमें आप तुलसी, अदरक, लौंग और काली मिर्च के साथ बनाएंगे। सुपर इफेक्टिव है। एटलीस्ट वंस इन अ डे जस्ट स्टार्ट हैविंग इट एंड लेट्स ट्राई कि हमें बनाना कैसे है इसको। ना बॉईल हो जाएगा, बंद कर दीजिए। ओके, एंड दिस इज माय बेस्ट डिटॉक्स ड्रिंक। अगर आपकी इम्यूनिटी कम है जस्ट स्टार्ट हैविंग इट। अगर आपने हनी या कोई भी नेचुरल स्वीटनर डालना है, सुपर अमेजिंग इफ यू आर जस्ट सफरिंग फ्रॉम cold, cough, immunity, congestion. Just try this. Check the caption to learn more.